हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका लर्निंग 24 इंडिया यूट्यूब चैनल पर। इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन की सीरीज में ये हमारा छठा लेक्चर है और आज के दिन हम डिस्कस करेंगे यूनियन एंड इट्स टेरिटरी। इससे पहले हम लोग प्रीएम्बल देख चुके हैं। अब हम लोग यूनियन एंड इट्स टेरिटरी देखेंगे कि जो यूनियन है हमारा, जो भारत देश है, और उसकी जो अलग अलग टेरिटरी है, चाहे उसमें राज्य हो, केंद्र शासित प्रदेश हो, या फिर ऐसे कोई भी क्षेत्र जिसको फ्यूचर में कभी भी भारत सरकार एक्वायर करती है अलग अलग तरीके से, उसके बारे में हम पढ़ेंगे। आगे बढ़ते हैं। तो सबसे पहले हम लोग देखते हैं कि इससे रिलेटेड संविधान में क्या प्रोविजंस दिए गए हैं। जो भारत की के संविधान है उसमें क्या सब प्रोविज़न इससे रिलेटेड दिए गए हैं। तो संविधान के आर्टिकल 1 से 4 में जो हमारा आर्टिकल है, आर्टिकल 1 to 4, आर्टिकल 1 से 4 में जो है वह यूनियन और उसके टेरिटरी के बारे में बात करती है। तो इसमें कितने तरह के टेरिटरी हो सकते हैं। तो सबसे पहला हो सकता है कि टेरिटरीज ऑफ स्टेट्स, जो भी राज्य हैं, जो भी स्टेट्स हैं, उनकी जो टेरिटरी है तो उसका एडमिनिस्ट्रेशन कौन करता है। तो जो राज्य की टेरिटरी है उसका एडमिनिस्ट्रेशन स्टेट के जो गवर्नमेंट्स होते हैं उसके द्वारा किया जाता है। और टोटल अभी कितने स्टेट्स हैं हमारे यहाँ? 28। दूसरा हो गया यूनियन टेरिटरीज, अभी टोटल 8 हैं और इसका जो एडमिनिस्ट्रेशन है वह सेंट्रल गवर्नमेंट के द्वारा किया जाता है। तीसरा है हमारा टेरिटरीज मे बी एक्वायर्ड बाय गवर्नमेंट ऑफ इंडिया। तो ऐसी कोई भी टेरिटरी जो अभी भारत का हिस्सा नहीं है लेकिन इन फ्यूचर कभी भी अगर भारत सरकार उसे एक्वायर करती है, एक्वायर करने के कई तरीके हो सकते हैं, चाहे उसको किसी वॉर के दौरान जीता गया हो, कॉन्क्वेस्ट के थ्रू, या फिर किसी संधि के थ्रू भारत में मिलाया गया हो, या अलग और किसी भी सीमा समझौते के तहत, या किसी अन्य तरीके से भी अगर कोई टेरिटरी एक्वायर की जाती है तो वो उसका भी एडमिनिस्ट्रेशन जो है वो सेंट्रल गवर्नमेंट करती है। तो स्टेट गवर्नमेंट सिर्फ और सिर्फ जो स्टेट के टेरिटरीज हैं उसका एडमिनिस्ट्रेशन करती है, जबकि सेंट्रल गवर्नमेंट यूनियन टेरिटरीज के भी और ऐसी कोई भी टेरिटरी जो इन फ्यूचर एक्वायर की जाएगी उसका एडमिनिस्ट्रेशन भी भारत सरकार सेंट्रल गवर्नमेंट करती है। अब हम आगे देखते हैं कि अभी प्रेजेंट में भारत में कितने राज्य हैं? 28 हैं। और भारत में कितने अभी यूनियन टेरिटरीज हैं? 8 हैं। इस 8 में जम्मू कश्मीर और लद्दाख भी है, जो अभी कुछ समय पहले, 5 साल पहले, जिसको यूनियन टेरिटरीज बनाया गया था। आगे बढ़ते हैं कि आर्टिकल 1 to 4 यूनियन और उसकी टेरिटरी के बारे में बात करता है। तो आर्टिकल 1 किसके बारे में बात करता है? स्पेसिफिकली हम एक एक आर्टिकल अब देखते हैं। तो आर्टिकल 1 में क्या है कि आर्टिकल 1 कहता है कि इंडिया दैट इज भारत, मतलब देश का क्या नाम हो गया? इंडिया भी कह सकते हैं उसे, और दूसरा नाम क्या हो गया? भारत। इंडिया दैट इज भारत या यूनियन ऑफ स्टेट्स। तो भारत क्या है? यूनियन है। किसका? स्टेट्स का। जो भी स्टेट्स हैं उसके यूनियन है। तो देश का क्या नाम हो गया? इंडिया, या फिर उसी को हम भारत कहते हैं, और वह क्या है? यूनियन ऑफ स्टेट्स। यहाँ एक चीज़ ध्यान देने वाली बात है कि यहाँ पे ये फेडरेशन ऑफ स्टेट्स नहीं कहा गया है। इंडिया को क्या कहा गया है? यूनियन ऑफ स्टेट्स। जबकि हमारा कॉन्स्टिट्यूशन क्या है? कॉन्स्टिट्यूशन तो हम कहते हैं कि फेडरल है। कॉन्स्टिट्यूशन फेडरल है। और फेडरल है कैसे है? क्योंकि इसमें डिवीज़न ऑफ पावर है। डिवीज़न ऑफ पावर है। तो सेंटर और स्टेट के बीच, सेंटर एंड स्टेट, तो सेंटर और स्टेट के बीच जो है वह डिवीज़न ऑफ पावर है। तो इसको फेडरेशन कहना चाहिए था कि ये फेडरल है, जबकि संविधान, कॉन्स्टिट्यूशन खुद कहती है कि हमारा देश फेडरल है। लेकिन जो संविधान में वर्ड यूज किया गया है भारत के लिए वह है यूनियन ऑफ स्टेट्स, ना कि फेडरेशन ऑफ स्टेट। इसका कारण क्या है वो हम आगे देखते हैं। तो आर्टिकल 1 से दो चीज़ पता चल रही है, हमें दो चीज़ें पता चल रही है। पहला क्या? नेम ऑफ द कंट्री। और नेम ऑफ द कंट्री क्या हो गया हमारा? इंडिया दैट इज भारत, मतलब इंडिया भी कह सकते हैं और भारत भी कह सकते हैं। दूसरा टाइप ऑफ पॉलिटी। तो टाइप ऑफ पॉलिटी में यहाँ इसी को हम डिस्कस कर रहे थे कि यूनियन ऑफ स्टेट्स है, ना कि फेडरेशन ऑफ स्टेट। जबकि संविधान, जो इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन है, वो खुद कहता है कि भारत एक फेडरल कंट्री होगा, लेकिन टर्म यूज किया गया है वन यूनियन ऑफ स्टेट्स, ना कि फेडरेशन ऑफ स्टेट। इसके रीजन है, वह रीजन हम आगे देखते हैं। तो रीजन इसका यह था, तो जो संविधान में सभा में डॉक्टर भीमराव अंबेडकर साहब हमारे थे, यह ड्राफ्टिंग कमेटी के चेयरमैन थे। ड्राफ्टिंग कमेटी जो थी कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली की, उनके चेयरमैन थे। कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली में ड्राफ्टिंग कमेटी के चेयरमैन कौन थे? डॉक्टर भीमराव अंबेडकर। उन्होंने
यूनियन ऑफ स्टेट्स के लिए 2 रीजन दिया है, और रीजन क्या दिया है कि इंडियन फेडरेशन जो है वह नॉट द रिजल्ट नहीं है किस चीज़ का, एग्रीमेंट अमॉन्ग द स्टेट्स लाइक अमेरिकन फेडरेशन। मतलब यह हुआ कि जो भारत देश बना वो कोई एग्रीमेंट नहीं है अलग अलग राज्यों के बीच, जैसे उत्तर प्रदेश हो गया, बिहार हो गया, वेस्ट बंगाल हो गया, उड़ीसा हो गया। ऐसा नहीं है कि सारे राज्य एक इस बात पे एग्री हुए कि हम सब मिलकर एक नया देश बनाते हैं, एक कंट्री बनेगी। ये कोई एग्रीमेंट नहीं है। जबकि अमेरिका में क्या है, यूएसए में क्या है कि यूएसए में सभी राज्यों के बीच एक एग्रीमेंट के तहत यूएसए बनी थी। तो फेडरेशन जो है हमारा इंडियन फेडरेशन वो एग्रीमेंट नहीं है स्टेट के बीच, यह ध्यान रखिएगा। तो अगला क्या है कि स्टेट्स हैव नो राइट टू सेसीड फ्रॉम द फेडरेशन। मतलब राज्य चाहकर भी देश से अलग नहीं हो सकता। कोई राज्य कल को ये कहे कि हम भारत का हिस्सा नहीं रहेंगे, हम अलग देश बनना चाहते हैं या हम किसी दूसरे देश में शामिल होना चाहते हैं, तो ऐसा नहीं किया जा सकता है। तो कोई भी राज्य हो उसको यह राइट है ही नहीं कि वह देश से अलग हो, इंडियन फेडरेशन से अलग हो। तो इसलिए यहाँ पे यूनियन ऑफ स्टेट कहा गया है, और यूनियन ऑफ स्टेट कहने का यही 2 रीज़न है कि एक तो यह एग्रीमेंट नहीं है अलग अलग राज्यों के बीच, और दूसरा किसी भी स्टेट को यह राइट नहीं है कि वह फेडरेशन से अलग हो सके। ठीक है। दूसरा, तो जब ये दोनों कंडीशन है तो हमारा देश क्या हुआ कि एक इंटीग्रल होल है। जो देश है हमारा वो एक कंप्लीट यूनिट है, कंप्लीट यूनिट है। इसको डिवाइड राज्य, अब कोई भी राज्य ना तो एग्रीमेंट के थ्रू देश बना है, ना ही कोई राज्य देश से अलग हो सकता है। तो मतलब कंट्री पूरी तरह से एक है, एक इंटीग्रल होल है। तो इसलिए जो डिवाइड किया गया है इनको राज्यों में, वह क्यों किया गया है, तो सिर्फ और सिर्फ एडमिनिस्ट्रेशन के कन्वीनियंस के लिए, ताकि प्रशासनिक व्यवस्था हमारी जो एडमिनिस्ट्रेटिव मशीनरी है उसको सही तरीके से यूज किया जा सके, देश का जो एडमिनिस्ट्रेशन है वो अच्छे से चल सके। सिर्फ इस वजह से देश को अलग अलग राज्यों में या अलग अलग केंद्र शासित प्रदेश में डिवाइड किया गया है। तो ये था आर्टिकल 1 से रिलेटेड। अब हम आगे देखते हैं आर्टिकल 2। आर्टिकल 2 में क्या है, तो आर्टिकल 2 पार्लियामेंट को पावर देती है। किसको, पार्लियामेंट को। किस बात के लिए, तो यूनियन में एडमिट करने के लिए, यूनियन में शामिल करने के लिए, या नया राज्य बनाने के लिए। तो पार्लियामेंट क्या कर सकती है आर्टिकल 2 के तहत, या तो किसी नए राज्य को बना सकती है या किसी नए राज्य को देश में शामिल कर सकती है। और टर्म और कंडीशन जो उसका होगा वह पार्लियामेंट खुद डिसाइड करेगी। तो टर्म कंडीशन कौन डिसाइड करेगा, पार्लियामेंट। जो हमारी संसद है, पार्लियामेंट है, वही वो टर्म कंडीशन डिसाइड करेगी कि किसी भी नए राज्य को अगर हम बनाते हैं या किसी नए राज्य को देश में शामिल करते हैं भारत देश में, तो उसके लिए क्या टर्म कंडीशन होगा, यह पार्लियामेंट खुद डिसाइड करेगी। और पार्लियामेंट को ही यह पावर भी है कि वह किसी नए राज्य को बनाए या किसी नए राज्य को भारत में शामिल करे। अगला पावर क्या है पार्लियामेंट को, एडमिशन और एस्टेब्लिशमेंट ऑफ न्यू स्टेट्स दैट आर नॉट पार्ट ऑफ यूनियन ऑफ इंडिया। मतलब कोई भी ऐसा राज्य जो कभी भारत देश का हिस्सा था ही नहीं, ऐसे भी किसी राज्य को अगर बनाना है तो भी यह पावर पार्लियामेंट को ही दी गई है। तो पहला ये है कि कोई नया राज्य क्रिएट किया जा रहा है किसी दूसरे राज्य से काट के, किसी दूसरे राज्य से अलग करके, तो उसका भी पावर पार्लियामेंट को है। और तीसरा कि जो नए राज्य बनेंगे जो कभी थे ही नहीं भारत में, उसके लिए भी पावर पार्लियामेंट को ही दी गई है। आगे देखते हैं। अगला है आर्टिकल 3। आर्टिकल 3 कहता है कि फॉर्मेशन ऑफ और चेंज इन एग्जिस्टिंग स्टेट्स। तो आर्टिकल 3 बात करता है बेसिकली इंटरनल रीएडजस्टमेंट के लिए। किसके लिए, इंटरनल रीएडजस्टमेंट ऑफ टेरिटरीज। तो इसका मतलब हम समझते हैं कि इंटरनल रीएडजस्टमेंट ऑफ टेरिटरीज से क्या मतलब है। मान लीजिए किसी एक राज्य की सीमा कुछ है, मान लीजिए कोई एक राज्य ये सीमा है। अब हम ये चाहते हैं कि इसका कुछ हिस्सा जैसे हम कह लेते हैं ए हिस्सा, किसी दूसरे राज्य बी में शामिल करके एक नया राज्य सी बनाते हैं, या फिर किसी दूसरे राज्य बी में शामिल करके और उस दूसरे राज्य का नाम भी बी ही रहने देते हैं। तो क्या हो गया, पहले केस में क्या है कि एक नया राज्य बना रहे हैं सी, इसमें यह हो सकता है कि इस राज्य का कुछ हिस्सा जा और किसी दूसरे राज्य का भी कुछ हिस्सा ले लिए, तो एक नया राज्य बन गया। या फिर
कोई एक राज्य है उसमें से कुछ हिस्सा काट कर दूसरे राज्य में शामिल कर दिया और उस राज्य का पार्ट मान लिया उसको, तो यह इंटरनल रीएडजस्टमेंट है। नया राज्य या तो क्रिएट कर रहे हैं या फिर एग्जिस्टिंग राज्य जो है, एग्जिस्टिंग जो टेरिटरीज है किसी राज्य या केंद्र शासित प्रदेश के, यूनियन टेरिटरीज के, उसको हम रीडिफाइन कर रहे हैं। तो यह आर्टिकल 3 में है। तो आर्टिकल 3 में बेसिकली इंटरनल एडजस्टमेंट है, जबकि आर्टिकल 2 नए राज्य या नई सीमा रेखा के बारे में बात करती है जो हम फर्दर कभी देश में ऐड करेंगे, चाहे कॉन्क्वेस्ट के थ्रू हो, चाहे बाउंड्री डिस्प्यूट सेटलमेंट के थ्रू हो, या कोई अदर प्रोविजन के थ्रू हो। तो इंटरनल रीएडजस्टमेंट का क्या तरीका हो सकता है? तो पहला ये हो सकता है, जैसा कि हम बताएं, कि सेपरेशन ऑफ टेरिटरी फ्रॉम एनी स्टेट। किसी एक राज्य से, जैसे ये राज्य कोई था मान लो एक्स, इस एक्स राज्य से एक टेरिटरी किसी राज्य एक्स राज्य से हम निकाल रहे हैं, तो एक तो यह तरीका हो सकता है। यूनाइटिंग 2 और मोर स्टेट्स, किसी दो राज्य को हम मिला देते हैं। मान लो एक राज्य ए है और एक राज्य बी है, यहाँ मान लो बाउंड्री दोनों की लगती है। अब हम ये चाह रहे हैं कि ये दोनों राज्य मिल जाए, तो हम एक ऐसे राज्य बना दिए और इसका नाम हम सी रख दिए। तो इस तरह से यूनाइटिंग 2 और मोर स्टेट्स, दो राज्यों को मिला के भी हम कर सकते हैं, या दो राज्यों के कुछ पार्ट्स को मिला के हम कर सकते हैं कि ए राज्य का कुछ पार्ट ए स्टेट है या बी स्टेट है, और इस दोनों के कुछ हिस्से को मिला के हम एक सी स्टेट क्रिएट कर रहे हैं, यह भी कर सकते हैं। तो इस तरह से हम इंटरनल रीएडजस्टमेंट करने के लिए किसी एक राज्य की कुछ टेरिटरी किसी दूसरे राज्य में शामिल कर सकते हैं, या दो अलग अलग राज्यों से कुछ टेरिटरी निकाल के एक नया राज्य बना सकते हैं। तो यह इंटरनल रीएडजस्टमेंट है। अब हम यह देखते हैं कि जो इंटरनल रीएडजस्टमेंट है उसके क्या कंडीशन हो सकते हैं। अब यहाँ पे हम राज्यों की सीमा के साथ छेड़छाड़ कर रहे हैं, जो राज्य की एग्जिस्टिंग टेरिटरी है हम उसको बदलने का प्रयास कर रहे हैं। तो क्या हम ये देखते हैं कि क्या राज्यों का इसमें कोई योगदान होगा, क्या राज्य से पूछा जाएगा कि हम ऐसा करने जा रहे हैं। तो इसके लिए जो हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में है उसमें दो कंडीशन दी गई है। पहला कंडीशन ये है कि अगर इस तरह से कोई भी बिल जो किसी राज्य की एग्जिस्टिंग टेरिटरी को इफेक्ट करे या किसी राज्य के नाम को भी चेंज करे, तो उस केस में जो बिल होगा उसको पार्लियामेंट में इंट्रोड्यूस करने से पहले राष्ट्रपति की, प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया की प्रायर रिकमेंडेशन ज़रूरी है। आप ऐसे ही कोई बिल पार्लियामेंट में टेबल नहीं कर सकते हैं बिना प्रेसिडेंट के प्रायर रिकमेंडेशन के। तो ऐसा कोई भी बिल जो किसी राज्य की एग्जिस्टिंग टेरिटरी में कुछ बदलाव करे या फिर उसके नाम को चेंज करने वाली हो, तो इस केस में उस बिल को पार्लियामेंट में ले करने से पहले प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया की प्रायर रिकमेंडेशन ज़रूरी है। तो यह ध्यान रखिएगा कि प्रायर रिकमेंडेशन प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया की ज़रूरी है। दूसरा, जब प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया के पास प्रायर रिकमेंडेशन के लिए यह जाएगी बिल, तो रिकमेंडेशन देने से पहले प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया उस बिल को रेफ़र करेगी कहाँ? स्टेट लेजिस्लेचर को। जिस राज्य के बारे में यह होगा, जिस किसी भी राज्य की टेरिटरी में हम बदलाव करने जा रहे हैं या जिसके भी नाम को हम चेंज करने जा रहे हैं, उस स्टेट के लेजिस्लेचर को प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया इस बिल को रेफ़र करेंगे और एक ख़ास समय सीमा में, स्पेसिफिक टाइम पीरियड में, वहाँ से जो स्टेट लेजिस्लेचर है उसके व्यूज इस पे मंगाएंगे। तो कोई भी बिल अगर किसी स्टेट की टेरिटरी को चेंज करता है या उसके नाम को चेंज करता है, तो उस केस में बिल पार्लियामेंट में इंट्रोड्यूस करने से पहले प्रेसिडेंट की प्रायर रिकमेंडेशन चाहिए, और प्रेसिडेंट की प्रायर रिकमेंडेशन से पहले प्रेसिडेंट उस बिल को स्टेट लेजिस्लेचर को भेजेंगे और वहाँ से एक स्पेसिफिक टाइम पीरियड में स्टेट लेजिस्लेचर के व्यूज, उनका मत क्या है इस पर, वो मंगवाएंगे। अब यहाँ तक देखने से ऐसा लग रहा है कि राज्यों को इसमें पावर दी गई है कि उसके पास बिल आ रहा है वो अपना व्यू दे सकते हैं उस पर। तो क्या ये राज्य सरकारें या स्टेट लेजिस्लेचर किसी भी चेंज को रोक सकती है? तो जवाब है नहीं। राज्य सरकारें किसी भी चेंज को, या स्टेट लेजिस्लेचर हम कह सकते हैं, वो किसी भी इस तरह के चेंज को नहीं रोक सकती है। रीज़न क्या है? रीज़न ये है कि प्रेसिडेंट या पार्लियामेंट हम कह सकते हैं नॉट बाउंड बाय द व्यूज। जो स्टेट लेजिस्लेचर से व्यू आएंगे इस बिल से रिलेटेड, जो कुछ भी व्यू आएंगे स्टेट लेजिस्लेचर से, इसको सहमत होने के लिए, इसको मानने के लिए
प्रेसिडेंट या पार्लियामेंट बाध्य नहीं है। मतलब प्रेसिडेंट चाहें तो उसके व्यू को मान सकते हैं और जो बिल है उसको रोक सकते हैं, चाहें तो नहीं भी मान सकते हैं, और उस केस में स्टेट के पास कोई पावर नहीं बचता है कि वह अपने स्टेट से रिलेटेड टेरिटरी में किसी भी बदलाव को रोक सके। तो यह था आर्टिकल 3। तो हम यहाँ पे यह कह सकते हैं कि जो स्टेट है उसकी एग्जिस्टेंस हमेशा के लिए नहीं है। सेंट्रल गवर्नमेंट यानी कि पार्लियामेंट अगर चाहे तो किसी भी स्टेट की सीमा को कभी भी चेंज कर सकती है। इवन यह भी हम कह सकते हैं कि किसी भी स्टेट को पार्लियामेंट यूनिलैटरली कभी भी ख़त्म कर सकती है। अब हम आगे देखते हैं। अब यहाँ एक चीज़ और आप देखिएगा, स्टेट लेजिस्लेचर को बिल रेफ़र करना है, लेकिन अगर किसी जगह स्टेट लेजिस्लेचर है ही नहीं, जैसे हम यूनियन टेरिटरीज के केस में देखते हैं कि उसके पास स्टेट लेजिस्लेचर नहीं है एक्सेप्ट दिल्ली, तो यूनियन टेरिटरीज के केस में यह है कि प्रेसिडेंट को वह बिल स्टेट लेजिस्लेचर को भेजने की ज़रूरत ही नहीं है, क्योंकि उस केस में यह माना जाता है कि जो पार्लियामेंट ऑफ इंडिया है वह स्टेट लेजिस्लेचर का काम कर रही है। तो स्टेट लेजिस्लेचर जब नहीं है तो सिंपली इतना चाहिए कि बिल को पार्लियामेंट में इंट्रोड्यूस करने से पहले प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया की प्रायर रिकमेंडेशन ले ली गई हो। ये हो गया। अब हम आगे बढ़ते हैं। तो इससे हमारा क्या कंक्लूजन निकलता है? तो कंक्लूजन हमारा सीधा यही है कि इंडिया क्या है? इंडिस्ट्रक्टिबल यूनियन ऑफ डिस्ट्रक्टिबल स्टेट्स। तो यूनियन क्या है? इंडिस्ट्रक्टिबल है, मतलब यूनियन को कभी तोड़ा नहीं जा सकता है, कोई भी राज्य इससे अलग नहीं हो सकता है। तो यूनियन जैसा आज है वैसा ही आज से आगे भी रहेगा और हमेशा ऐसा ही रहेगा यूनियन। हाँ, यूनियन को बढ़ाया जा सकता है, उसको घटाया नहीं जा सकता है। जो यूनियन की टेरिटरीज हैं उसको बढ़ाया जा सकता है, घटेगा नहीं। लेकिन स्टेट्स क्या उसकी एग्जिस्टेंस निश्चित है? नहीं। तो स्टेट को जो है डिस्ट्रक्टिबल स्टेट्स कह सकते हैं कि स्टेट की जो आइडेंटिटी है उसको पार्लियामेंट यूनिलैटरली कभी भी चेंज कर सकती है। तो इंडिया के बारे में यही कहा जाता है कि इंडिया इज एन इंडिस्ट्रक्टिबल यूनियन ऑफ डिस्ट्रक्टिबल स्टेट्स। ये हो गया। तो कंक्लूजन हमारा यही निकलता है कि पार्लियामेंट कैन रीड्रॉ द पॉलिटिकल मैप ऑफ इंडिया अकॉर्डिंग टू इट्स विल। तो जब राज्य की पूरी टेरिटरी, पूरी सीमा रेखा को पार्लियामेंट यूनिलैटरली चेंज कर सकती है, तो मतलब यही है कि पार्लियामेंट पॉलिटिकल मैप जो है इंडिया की उसको कभी भी चेंज कर सकती है अपने अकॉर्डिंग। दूसरा, टेरिटोरियल इंटीग्रिटी और कंटिन्यूड एग्जिस्टेंस ऑफ एनी स्टेट इज नॉट गारंटीड। जब पार्लियामेंट बिना स्टेट के कंसेंट के उसकी टेरिटरी चेंज कर सकती है तो स्टेट की कोई एग्जिस्टेंस बचती ही नहीं है। तो इसलिए यह कह सकते हैं कि टेरिटोरियल इंटीग्रिटी जो है या फिर कंटिन्यूड एग्जिस्टेंस की आज जो स्टेट है वो आज से 10 साल बाद भी रहेंगे, इसकी गारंटी कॉन्स्टिट्यूशन नहीं देती है। तो हम एक जो इससे ओवरऑल जो कंक्लूजन निकलता है वो यही है कि इंडिया इज एन इंडिस्ट्रक्टिबल यूनियन ऑफ डिस्ट्रक्टिबल स्टेट्स। ये एक फ्रेज की तरह यूज होता है, आप इसको ध्यान रखेंगे। अब आगे बढ़ते हैं। आर्टिकल 4। आर्टिकल 4 किसके बारे में बात करता है? तो आर्टिकल 4 बात करता है कि जितने भी लॉ आर्टिकल 2 और आर्टिकल 3 के अंदर बनाए जाएंगे वह अमेंडमेंट नहीं माना जाएगा कॉन्स्टिट्यूशन का। तो जैसा कि हम आगे पढ़ेंगे कि जो भी संविधान में, कॉन्स्टिट्यूशन में जो भी अमेंडमेंट होते हैं, संशोधन होते हैं, वह आर्टिकल 368 के अंदर होते हैं। जो संविधान संशोधन है, जो कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट है, वो आर्टिकल 368 के अंदर होते हैं। लेकिन आर्टिकल 4 यह क्लियर करता है कि जब कभी भी आर्टिकल 2 और आर्टिकल 3 को इन्फोर्स करने के लिए कोई भी अमेंडमेंट किया जाएगा, कोई भी अमेंडमेंट आर्टिकल 2 और आर्टिकल 3 को इन्फोर्स करने के लिए किया जाएगा तो उसे कॉन्स्टिट्यूशन का अमेंडमेंट नहीं माना जाएगा। मतलब आर्टिकल 368 को इन्वोक नहीं किया जाएगा। आर्टिकल 368 शुड नॉट बी इन्वोक्ड फॉर इन्फोर्सिंग एनी लॉ मेड अंडर आर्टिकल 2 एंड आर्टिकल 3। तो जब आर्टिकल 368 इन्फोर्स ही नहीं किया जाएगा तो फिर ये सारे के सारे चेंजेज सिंपल मेजोरिटी से किए जा सकते हैं। तो यह भी ध्यान रखिएगा कि जो इंडिया की पॉलिटिकल मैप ड्रॉ करने की बात होती है कि जब कभी भी पार्लियामेंट चाहे अपने विल के अकॉर्डिंग इसे कभी भी ड्रॉ कर सकती है, तो उसके लिए स्पेशल मेजोरिटी भी नहीं चाहिए, उसके लिए बस एक
सिंपल मेजोरिटी चाहिए, उसके लिए बस एक सिंपल मेजोरिटी चाहिए, और सिर्फ सिंपल मेजोरिटी से भी ऐसा किया जा सकता है। आगे देखते हैं। तो अब जैसे एक सवाल यह है कि जब हम आर्टिकल 2 और आर्टिकल 3 के अंदर किसी भी स्टेट के टेरिटरी को, उसके मैप को रिड्रॉ कर सकते हैं, तो क्या किसी भी स्टेट का कुछ पार्ट किसी दूसरे कंट्री को हम दे सकते हैं? तो बात यह आती है कि क्या किसी दूसरे कंट्री को हम किसी राज्य का कुछ हिस्सा दे सकते हैं, और उस केस में क्या प्रोविज़न होंगे? तो उस केस में कॉन्स्टिट्यूशन ये कहता है कि जब कभी भी किसी दूसरे कंट्री को देश का कोई भी हिस्सा देना हो तो वह सिंपल मेजोरिटी से नहीं होगा, और वह आर्टिकल 2 और 3 के अंदर नहीं कवर होगा। उस केस में वह आर्टिकल 3 के अंदर नहीं कवर होगा। आर्टिकल 3 सिर्फ और सिर्फ इंटरनल एडजस्टमेंट के बारे में बात करता है, और इसलिए इससे रिलेटेड जो सबसे पहला केस हुआ, यह केस ध्यान रखिएगा, बेरुवारी यूनियन केस। बेरुवारी यूनियन केस 1960 में हुआ था, जिसमें वेस्ट बंगाल के कुछ हिस्से उस समय के पाकिस्तान को देने की बात हुई थी। तो जब बेरुवारी यूनियन केस में जब वेस्ट बंगाल के कुछ हिस्से पाकिस्तान को देने की बात हुई थी, तब सुप्रीम कोर्ट में इस डिसीजन को चैलेंज किया गया कि क्या यह आर्टिकल 3 के अंदर आएगा या नहीं आया। सुप्रीम कोर्ट ने डिसीजन दिया था कि यह आर्टिकल 3 के अंदर नहीं आएगा, और जब कभी भी देश का कोई भी हिस्सा किसी दूसरे कंट्री को सीड करना हो, किसी भी दूसरे कंट्री को सीड करना हो, तो वह सिर्फ और सिर्फ कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट के थ्रू ही होगा, और वह भी आर्टिकल 368 के अंदर होगा। तो जब कभी भी किसी इंटरनल एडजस्टमेंट तो आर्टिकल 2 और 3 इन्वोक करके हो जाएगा, और उस केस में आर्टिकल 368 मतलब कि संविधान का जो संशोधन है, कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट है, उसकी ज़रूरत नहीं पड़ेगी। और जब कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट की ज़रूरत नहीं पड़ेगी तो सिंपल मेजोरिटी से हो जाएगा। लेकिन जब किसी दूसरे कंट्री को कुछ हिस्सा देना हो देश का, तो उस केस में कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट करना पड़ेगा आर्टिकल 368 के अंदर, और जब 368 इन्वोक होगा तो इसके लिए क्या ज़रूरत पड़ेगी? स्पेशल मेजोरिटी। इसके लिए क्या ज़रूरत पड़ेगी? स्पेशल मेजोरिटी की। तो यह ध्यान रखिएगा कि कभी भी किसी दूसरे देश को अगर देश का कुछ हिस्सा देना है तो इस चीज़ के लिए आर्टिकल 368 इन्वोक करना होगा, मतलब कॉन्स्टिट्यूशन में अमेंडमेंट करना होगा, और जब कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट की बात आ जाएगी तो स्पेशल मेजोरिटी की ज़रूरत पड़ेगी। लेकिन यहाँ पे एक चीज़ और है कि जब बाउंड्री डिस्प्यूट को सेटल करने की बात होगी, कि किसी बाउंड्री डिस्प्यूट को सेटल करना है, तो उस केस में कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो किसी दूसरे कंट्री को ऐसे कोई टेरिटरी देना है तो उस केस में कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट होगा आर्टिकल 368 के अंदर, स्पेशल मेजोरिटी की ज़रूरत होगी। लेकिन बाउंड्री डिस्प्यूट सेटलमेंट के केस में, इसको ध्यान रखिएगा, ये कई एग्जाम में पूछता है, बाउंड्री डिस्प्यूट सेटलमेंट के केस में कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, और जब नहीं पड़ेगी तो फिर से यह किससे हो सकता है? सिंपल मेजोरिटी से। यह किससे हो सकता है? सिंपल मेजोरिटी से। तो आज के लिए हम लोग यहीं तक रखते हैं। एक वीडियो इस पे और आएगा इस टॉपिक पे, जो यूनियन एंड टेरिटरीज हैं, उसमें हम देखेंगे कि जो हमारे राज्य हैं, जो अभी जो स्टेट्स हैं और यूनियन टेरिटरीज हैं, ये किस तरह से यहाँ तक पहुँचे हैं जब हमारे पास 28 स्टेट्स और 8 यूनियन टेरिटरीज हैं। इंडिपेंडेंस के समय क्या कंडीशन, क्या स्थिति थी, कितने राज्य थे, किस तरह से उस समय प्रावधान थे, और आज क्या है, और बीच में किस किस तरह से ये चेंजेज हुए हैं। तो हम अगले वीडियो में इसको कवर करेंगे। अभी के लिए इतना ही, धन्यवाद।